पैसे के लिए धंधे पे बैठ गई। हम पैसे लेते नहीं, देते थे। का बोली? का मतलब? हम पैसे लेते नहीं थे, देते थे। अरे माद, मतलब तुम उसको सेक्स भी दी और पैसा भी, दोनों? तो ये कैसा ट्रांजैक्शन हुआ भाई? हमको तो दोनों तरफ से चोट लग गया, इज्जत भी गई और पॉकेट भी।